हेलो एवरीवन, वेलकम है आपका मेरे किचन में। अगर आपके घुटनों से कट कट की आवाज़ आती है, घुटनों में बहुत ज़्यादा दर्द रहता है, या फिर आपके घुटनों का कैल्शियम ख़त्म हो गया है, घुटनों का ग्रीस ख़त्म हो गया है, कमर में बहुत ज़्यादा दर्द रहता है, तो मैं आपके लिए एक ऐसा घरेलू नुस्खा लेकर के आई हूँ। इसको एक बार लेने से ही आपको बहुत ही ज़्यादा फ़ायदे नज़र आने लगेंगे। ये आपके घुटनों के दर्द को दूर करेगा। अगर आपके घुटनों में कट कट की आवाज़ें आती हैं, घुटनों का ग्रीस खत्म हो चुका है और आप जीना वगैरह चढ़ने में भी बहुत ज़्यादा आपको परेशानी होती है, तो बहुत ही अच्छा ये आजमाया हुआ घरेलू उपचार है फ्रेंड्स। बहुत ही पुराने ज़माने का है, जो हमारी दादी नानी हमें दिया करती थी, उन्हीं का बता हुआ ये घरेलू नुस्खा आज आपके सामने शेयर कर रही हूँ। तो आपको लेने हैं सफ़ेद तिल। तो सर्दियों के मौसम में सफ़ेद तिल हमारे स्वास्थ्य के लिए भी बहुत ही अच्छे होते हैं, क्योंकि इनकी तासीर गर्म होती है और ये हमारे दर्द को दूर करते हैं। शरीर में कहीं भी दर्द हो, बहुत ज़्यादा दर्द के लिए गुणकारी होते हैं। तो फ्रेंड्स, इसे हमें कैसे बनाना है, कैसे हमें लेना है, ये सारी जानकारी मैं आपको आगे इस वीडियो में देने वाली हूँ। तो वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो आपको आधी चम्मच के करीब घी एक कढ़ाई में डाल लेना है। 1 चम्मच आपको तिल लेने हैं और इस घी के अंदर आपको इन तिलों को भून लेना है। तो हल्की हल्की आंच में आप अच्छे से इन्हें, जब तक ये बादामी कलर के नहीं हो जाते हैं, तब तक इनको भूनना है। और देखिएगा, क्योंकि तिल है नी गुणों का भंडार होते हैं, तिल में कैल्शियम बहुत ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है, क्योंकि हमें दूध से या किसी और चीज़ से इतना कैल्शियम नहीं मिल पाता है जितना हमारे शरीर को ज़रूरत होती है। तो अगर आप तिल खाएंगे तो तिल से आपकी हड्डियां भी मजबूत होंगी और आपके शरीर में कैल्शियम की कमी कभी नहीं होगी। तो इन्हें आपको बादामी कलर तक होने तक भूनना है। देखिएगा, इसका कलर चेंज हो गया है। तो अब हम इसके अंदर 1 गिलास दूध डालेंगे। तो जब ये अच्छे से भुन जाए तभी हमें इसके अंदर 1 गिलास दूध डालना है। तो फ्रेंड्स, जितनी बातें जैसे मैं आपको बता रही हूँ, जितनी चीज़ें डालनी होती है इतनी ही आपको डालनी है। कम या ज़्यादा आप करोगे तो आपको इतना आराम नहीं मिल पाएगा। तो वीडियो को ध्यान से देखें और जो चीज़ें मैं बताती हूँ, जैसा बनाती हूँ ऐसे ही आपको बना करके लेना है। आपको इससे 100% फ़ायदा लगेगा। तो अच्छे से इसको हमें पकाना है और 2-3 उबाल आने तक हमें इसे पकाना है। जब ये अच्छे से पक जाएगा फ्रेंड्स, तो बाद में मैं आपको बताऊंगी कि इसमें मीठा करने के लिए आपको क्या डालना है और किस टाइम आपको इसे लेना है, जिससे आपको इससे बहुत ही ज़्यादा फायदे बहुत ही जल्दी नज़र आएंगे। तो जैसे ही हमारे घुटनों में दर्द होने लगता है, घुटनों का ग्रीस खत्म हो जाता है और हमारे घुटनों का कैल्शियम खत्म हो जाता है, तो आप डॉक्टरों के पास जाना शुरू कर देते हैं और ये दवाई खा खा करके आप अपने शरीर को खराब कर लेते हैं। लेकिन आप घर में ही बनाया हुआ ये घरेलू नुस्खा बना करके लेंगे, इससे आपके शरीर में ताकत भी आएगी, आपके घुटनों का दर्द होगा, जोड़ों का दर्द दूर होगा और उसके साथ साथ फ्रेंड्स, आपको थकान भी आपकी दूर होगी। जैसे ही आप पूरा दिन काम करते हैं तो आप बहुत ज़्यादा थक जाते हैं, इसको पीने से आपके शरीर में ताकत आएगी और आपकी थकान को ये दूर करेगा। तो 2-3 बार हमें इसमें उबाल देना है और अच्छे से जब ये पक जाए तो गैस का फ्लेम हमें बंद कर देना है और हमें इसमें डालना है गुड़। तो आप ध्यान रखें कि इसमें चीनी बिल्कुल नहीं डालनी है, आपको इसमें गुड़ डालना है, या फिर आप इसमें शक्कर भी डाल सकते हैं। जो गुड़ की बनी हुई शक्कर होती है वही आपको डालनी है। तो ये मैंने गुड़ को थोड़ा सा बारीक करके इसके अंदर डाल दिया है। और आप ध्यान रखें कि गैस का फ्लेम बंद करने के बाद ही हमें इसमें गुड़ डालना होता है, नहीं तो ये गुड़ फट जाए, ये दूध फट जाएगा और हमारा ये जो नुस्खा है ख़राब हो जाएगा। तो आपको गैस का फ्लेम बंद करने के बाद ही इसके अंदर गुड़ डालना है। गुड़ को अच्छे से मिला दीजिएगा, अच्छे से इसे घोल लेना है। और फ्रेंड्स, जब ये अच्छे से गुड़ इसमें मिल जाए तो आपको 1 गिलास के अंदर इसको डाल लेना है। और देखिएगा, ये हमारा नुस्खा बन करके तैयार है। इसे आप 1 हफ्ता लेकर के देखिएगा, आपके घुटनों में जान आ जाएगी, आपके घुटनों में
बहुत ज़्यादा आपको फ़र्क नज़र आएगा। और जैसे ही आप जीने वगैरह में चढ़ेंगे या पैदल चलेंगे तो आपको कोई भी परेशानी नहीं होगी। ये बहुत ही अच्छा आजमाया हुआ घरेलू नुस्खा है। सर्दियों के मौसम में इसे ज़रूर यूज करके देखें, आपको इससे बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। तो फ्रेंड्स, मेरी इसी तरह की और भी वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। और इस नुस्खे को आपको शाम के टाइम लेना है। सोने से 10 मिनट पहले लेकर के आप इसे सोएंगे और सुबह उठ करके देखेंगे आपके शरीर का दर्द भी दूर होगा और आपके घुटनों के में बहुत ज़्यादा आपको आराम मिलेगा। ये बहुत ही अच्छा आजमाया हुआ घरेलू नुस्खा है, तो आप भी इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अब मिलेंगे अगली नई वीडियो में अगली नई होम रेमेडी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय। सबको मेरी नमस्ते।